بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قابل احترام بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اللہ کے رسول کی سیرت کے تعلق سے ہمارا دوسرا دن ہے آج ہم سنیں گے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب 15 سال کے ہوئے تو اللہ کے رسول نے وہ معاہدہ جو میں نے آپ کو کل بتائی تھی حلف الفضول اس میں شرکت کی تھی اسی کے ساتھ ایک جنگ ہوئی تھی جسے جنگ فجار کہتے ہیں اس وقت بھی پیارے بچوں ہمارے نبی کی عمر 15 ہی سال تھیں جب یہ جنگ پیش آئی جو قریش کے لوگ تھے جس میں اور دوسرے قبیلے کے لوگ تھے اللہ کے رسول نے اس جنگ میں حصہ لیا تھا آپ کو نہ تلوار چلانے آتی تھی نہ آپ کو لوگوں کو تیر سے مارنا آتا تھا تو پیارے بچوں اللہ کے رسول نے کیا کام کیا تھا اللہ کے رسول نے کیا کام کیا تھا اللہ کے رسول تیر اٹھا اٹھا کے اپنے چاچاؤں کو دیتے تھے تاکہ وہ اس کے ذریعے دشمن کو کیا کرے مارے دیکھیے دین میں کوئی چیز نہیں آتی ہو لیکن جذبہ ہونا چاہیے تو ہمارے نبی بچپن ہی سے بہادر تھے اور اللہ کے رسول کو جو چیز آتی تھی اس سے ذریعہ انہوں نے اس جنگ میں کیا کیا تھا حصہ لیا تھا تو یہ ہمارے سامنے اللہ کے رسول کی بہادری کا ایک بڑا ثبوت ہے کہ نہ نبوت ہے نہ طاقت ہے نہ یہ چیزیں آ رہی ہیں لیکن پھر بھی آپ کیا تھے بہت بہادر تھے اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 2500 سال تھا اللہ کے رسول کیا کام کرتے تھے تجارت کرتے تھے تجارت کا مطلب ہوتا ہے کہ یہاں سے سامان خریدنا اور دوسری جگہ جا کے بیچنا آپ جب کام تجارت کا جو کام کرتے تھے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ دیانتدار تھے یعنی آپ نے کبھی غلط چیزیں بتا کر لوگوں کو نہیں بیچے لوگ آپ کو سچا صادق کہتے تھے اور امین کہتے تھے کہ یہ انسان کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے بلکہ لوگ اپنے پیسے اللہ کے رسول کے پاس لا کے رکھتے تھے کہ یہ کون ہے امین ہے ہمارے سامانوں کی کیا کرے گا یہ حفاظت کرے گا دیکھیں نبوت سے پہلے اللہ کے رسول کو یہ دو لقب ملے بہت مشہور لقب صادق اور امین اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو ہے ہر طرف مشہور ہونے لگا کہ بہت زیادہ امانت دار ہیں بہت زیادہ صادق ہیں تو اس وقت ایک بہت مالدار خاتون تھی جس کا نام کیا ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اللہ کے رسول کو اپنے گھر بلایا یہ عورت جو حضرت خدیجہ ہیں یہ بھی ایک بہت بڑی تاجر ہے جب انہوں نے اللہ کے رسول کے بارے میں سنا تو انہوں نے اپنا مال اللہ کے رسول کو پیش کیا کہ آپ میرا مال سے کیا کیجئے تجارت کیجئے اور جو منافع ہو وہ ہم اور آپ کیا کریں گے بانٹ لیں گے اور اس نے اپنے آپ کے ساتھ اپنے غلام کو بھی بھیجا تاکہ وہ بتا سکے کہ انہوں نے کیسی تجارت کی حضرت خدیجہ کے غلام کا نام تھا میسرہ اب اللہ کے رسول نے ان کا مال لیا اور اس کو شام لے جا کر بیچا وہ غلام میسرہ ان کے ساتھ تھا اس نے اللہ کے رسول کو تجارت کرتے ہوئے دیکھا کہ کتنی سچائی سے اللہ کے رسول کیا کر رہے ہیں سامان کو بیچ رہے ہیں اور اس تجارت میں اللہ کے رسول کو بہت فائدہ ہوا جب وہ لوگ شام کے سفر سے واپس آئے تو ان کے غلام میسرہ نے حضرت خدیجہ کو بتایا کہ آپ کتنے اچھے انسان ہیں آپ دیانتدار ہیں آپ دانش مند ہیں نہیں آپ سمجھتے ہیں کہ کیسے لوگوں سے بات کی جائے اور ساتھ ساتھ کیا ہے آپ بہت محنتی بھی ہیں اور جب آپ لوگوں کو جب کوئی چیز بیچتے ہیں تو آپ کا انداز کیا ہوتا ہے بہت ہی نرم ہوتا ہے کہ سامنے والے کو جھڑکتے نہیں کہ وہ بھاگ نہ جائیں بلکہ بہت اطمینان سے اس سے کیا کرتے ہیں گفتگو کرتے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی عمر ابھی 40 سال تھی اللہ کے رسول کی ان خوبیوں سے بہت متاثر ہو گئی اور کون تھی وہ بیوہ بھی تھی بہت مالدار بھی تھی اور بیوہ بھی تھی انہوں نے
अपने निकाह का पैगाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। जब आप सल्लल्लाहु को पैगाम मिला तो आपके जो सरपरस्त थे चाचा अबू तालिब, अल्लाह के रसूल ने अपने चाचा से मशवरा किया। बहरहाल अल्लाह के रसूल के चाचा अबू तालिब ने कहा कि वो बेहतरीन खातून है, अगर वो आपको कह रही है तो आपको निकाह कर लेना चाहिए। जब उन दोनों का जिस दिन निकाह था तो निकाह का खुतबा खुद अबू तालिब ने पढ़वाया, और खुतबे के वक्त जो अल्फाज कहे वो ये कहे कि मैंने अपने भतीजे की तरह बेहतरीन इंसान दुनिया में कोई नहीं देखा, और महर की रकम 20 ऊंट करार दी गई। अल्लाह के रसूल की उम्र कितनी थी? 25 साल, और हज़रत खदीजा की कितनी थी? 40 साल की उम्र में दोनों का निकाह हुआ, शादी हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुल बच्चे थे, मेरे प्यारे बच्चों, 7 थे, 3 बेटे थे और 4 बेटियां थीं। एक 3 बेटों के नाम देख लीजिए, एक का नाम कासिम, दूसरे का नाम अब्दुल्ला और तीसरे का नाम क्या था? इब्राहिम था। और जो 4 बेटियां थी वो थी, एक ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दूसरी रुकैया, तीसरी उम्मे कुलसुम और चौथी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इन 7 बच्चों में जो एक बच्चा इब्राहिम था वो अल्लाह के रसूल की दूसरी बीवी की पेट से था, अब आगे ये 6 बच्चे थे वो किन से थे? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियाँ थीं उसे हम क्या कहते हैं? उम्मुहातुल मोमिनीन, यानी मोमिनीन की माएँ, वो हमारी क्या है? तमाम मोमिनों की माएँ हैं, इसीलिए हम उन्हें क्या कहते हैं? उम्मुहातुल मोमिनीन। हमें उनका बहुत ज़्यादा अदब और एहतराम करना चाहिए। अब हम अपनी माओं का नाम सुन लें। एक है हज़रत खदीजा, जिसके बारे में अभी हम सुन रहे थे, दूसरी हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तीसरी हज़रत आयशा, चौथी हज़रत हफ्सा, पांचवी हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा, छठी उम्मे सलमा, सातवीं ज़ैनब बिनते जहश, आठवीं जुवेरिया, नौवीं उम्मे हबीबा, दसवीं सफ़िया बिनते हई और ग्यारहवीं मैमुना बिनते हारिस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही आपकी 2 बीवियों का क्या हो गया था? इंतकाल हो गया था। एक सबसे बड़ी हज़रत खदीजतुल कुबरा और दूसरी हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। बाकी बीवियाँ अल्लाह के रसूल की वफ़ात के बाद तक क्या रही? ज़िंदा रहीं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न सुलूक देख लेते हैं। अल्लाह के रसूल जो है हर एक से बेहतरीन सुलूक करते थे, चाहे वह ग़ुलाम हो चाहे बच्चे हों। एक मरतबा हज़रत खदीजतुल कुबरा के भाई हज़रत हकीम बिन हज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बच्चा हज़रत अपनी फूफी हज़रत खदीजा को तोहफे में दिया। उस बच्चे का नाम था जैद। इस बच्चे को हज़रत हकीम बिन हज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मेले से ख़रीदा था और उन्होंने तोहफे में अपनी फूफी को दे दिया। हज़रत खदीजा ने वो बच्चा अल्लाह के रसूल की खिदमत में दे दिया और पूछा, ये बच्चा आपको कैसा लग रहा है? हज़रत खदीजा, अल्लाह के रसूल ने कहा, बहुत प्यारा बच्चा है। उन्होंने बच्चे से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उन्होंने कहा, जैद। पूछा, आपके वालिद का नाम क्या है? तो उन्होंने कहा, हारसा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को अपने पास रख लिया। कुछ दिनों बाद अल्लाह के रसूल ने उनके वालिद को तलाशा और उनको बताया कि आपका बच्चा मेरे पास है, या वो लोग ढूंढते हुए वहाँ पर आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनके वालिद और चाचा आए, कहा कि मेरा बच्चा आपके पास है। तो अल्लाह के रसूल ने जैद को भी बुलाया और कहा कि जैद को ये इख्तियार है, ये बच्चे के पास जो ग़ुलाम है उसको इख्तियार है, वो चाहे तो आपके पास जाए चाहे तो मेरे पास रहे। अगर ये आपके पास जाना चाहता है तो मैं कुछ भी पैसा नहीं लूँगा, जो ख़रीदने में जो पैसा लगा था ना, मैं कुछ भी नहीं पैसा लूँगा, बल्कि मैं ऐसे ही आपको फ्री में दे दूँगा। अब इख्तियार किसके पास था? बेटे जैद के पास था। बच्चा क्या चाहेगा? अपने वालिद और चाचा के साथ जाना ना। लेकिन जैद ने क्या कहा? नहीं, मैं आपके साथ रहना चाहूँगा। किसके साथ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अपने माँ बाप से ज़्यादा उसने अल्लाह के रसूल के साथ रहने को पसंद किया। उनके वालिद ने ये कहा कि तुम ग़ुलामी को पसंद करते हो आज़ादी के बदले? तो उन्होंने कहा कि मैंने इस शख्स में वो चीज़ देखी है कि जो किसी में नहीं देखी।
अब आप देखिए कितने अजीम थे ना हमारे नबी कि उन्होंने उस गुलाम के साथ जैद के साथ कितना अच्छा सलूक रखा होगा कि उन्होंने अपने माँ बाप से बढ़कर किसको तरजीह दी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। प्यारे बच्चों, हमें भी अपना इखलाक, अपना रवैया ऐसे ही रखना है। अब आप का देखिए हमें कि आप कसम कितने ज़हीन थे बचपन से ही। एक मतलब ऐसा हुआ कि अचानक सैलाब आया, जिससे क्या हुआ, खाने काबा की जो इमारत थी बहुत पुरानी थी ना, कहाँ किसके वक्त से थी, हज़रत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर से थी, तो उसको क्या हुआ, बहुत नुकसान पहुँचा और बहुत सी इमारतों का, खाने काबा के बहुत सी जगह क्या हो गई, टूट गई, जिस पे कोई चीज़ बनी रहती ना, जैसे बिल्डिंग वगैरह कोई रहता है उसके नीचे पिल्लर रहते, तो उसमें से बहुत से पिल्लर टूट गए। और ये डर था कि अगर इसको मरम्मत नहीं किएंगे सही से, इसको नए सिरे से नहीं बनाएंगे, तो जो कुछ पिल्लर जो बचे वो भी टूट जाएगा, पूरा खाना काबा क्या हो जाएगा, ढह जाएगा। लेकिन खाना काबा की अजमत लोगों की निगाहों में इतनी थी कि जो थोड़ा सा हिस्सा जो टूटने वाला था, लोग उसको तोड़ने से डर रहे थे। क्यों? अभी हमने सुना है ना कि जो हाथी वाला आया था तोड़ने के लिए, तो अल्लाह ताला ने उनको क्या किया, निस्तो नाबूद किया। तो लोगों को भी यही डर लग रहा था बच्चों कि अगर हम इसको तोड़ेंगे तो कहीं अल्लाह की तरफ से हम पर क्या होगी, कोई आफत और मुसीबत ना आए। आखिरकार लोगों ने सोचा, एक शख्स था उसका नाम था वलीद, उसने एक दिन क्या किया, बहुत हिम्मत करके एक पिल्लर को तोड़ा और लोग रुके रहे, रात भर देखते रहे। जब देखा कि पूरी रात गुजर गई और वलीद पर कोई आफत नहीं आई, तो लोगों ने हिम्मत की और जो बकिया जो हिस्सा था पूरे को तोड़ा और नए सिरे से क्या हुई, खाने काबा की तामीर हुई। अब पूरा खाने काबा बन गया। अब खाने काबा के पास एक पत्थर है जिसे क्या कहते हैं हम लोग, हजरे अस्वद, काला पत्थर, जो हज़रत इब्राहिम इस्लाम के दौर से हैं और आज भी उसकी जो है वो बहुत ज़्यादा मुतबर्रिक है। उसको हज के दौर में चूमना जो है हज के एक अहम जो है रुकन में से है। अब इस पत्थर को जो है रखना था, अब हर इतने सारे कबीले वालों ने मिलके बनाया था, तो हर एक को ये ख्वाहिश थी कि मैं रखूँ। तो इसमें क्या हुआ, झगड़ा शुरू हो गया कि कौन रखें। झगड़ा होते होते 3 दिन 4 दिन गुजर गए। आखिरकार कुरैश का एक सरदार था, उसने मशवरा दिया, उसका नाम था अबू उमैया। उसने कहा कि कल खाने काबा में जो सबसे पहले सहन में दाखिल होगा, हम क्या करेंगे, उसको क्या करेंगे, अपने फ़ैसले का वली मान लेंगे और जो वो कहेगा उस पर सब क्या हो जाएंगे, राज़ी हो जाएंगे। आप प्यारे बच्चों देखिए, जब सुबह नमूदार हुई, जो सबसे पहले खाने काबा के सहन में दाखिल हुए वो कौन थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब लोगों ने आपको देखा तो लोग खुश हो गए, ज़ोर से पुकार उठे, ये तो मोहम्मद है, ये तो अमीन है, ये तो सादिक है, हम इनके फैसले पे क्या हो जाएंगे, मुतमईन हो जाएंगे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कितने बेहतरीन मुदब्बिर थे, सब अल्लाह के रसूल ने एक कहा और सारे झगड़े क्या हो गए, ख़त्म हो गए। अल्लाह के रसूल ने एक तदबीर रखी है, क्या कहा अल्लाह के रसूल ने, बाप भी सोचते होंगे ना बच्चों के कैसे अल्लाह के रसूल ने इतने लोगों को झगड़े को सुलझा दिया। प्यारे बच्चों क्या किया अल्लाह के रसूल ने, एक बड़ी चादर मंगवाई और उस चादर पर क्या किया, अपने हाथ से हजरे अस्वद रख दिया और तमाम कबीले वालों को आ गए, हर एक चादर का एक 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 कोना पकड़ लें। सब मिलकर क्या हुआ, हजरे अस्वद को वहाँ तक लेके गए जहाँ उसे रखना था। अब सब कबीले वाले खुश हो गए कि हर एक को इस बाबरकत पत्थर को उठाने की क्या हो गई, सआदत हासिल हो गई और झगड़े क्या हो गए, ख़त्म हो गए। तो अल्लाह के रसूल की बेहतरीन तदबीर की वजह से एक बड़ा झगड़ा जो नमूदार होने वाला था, जिससे बहुत लोगों के खून बहने वाले थे, वो क्या हो गए, बच गए। इस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के मसाइल हल करते, लोगों के क्या करते, मदद करते थे। और इस तरह होते होते अल्लाह के रसूल के क्या हो गए, ज़िंदगी के 40 साल पूरे होने लगे। अब इंशाल्लाह कल हम सुनेंगे कि 40 साल के बाद अल्लाह के रसूल ने किस तरह ज़िंदगी गुजारी। प्यारे बच्चों, बात को अपनी ख़त्म करने से पहले हम ये चाहेंगे कि हम अपने अंदर कुछ तब्दीलियाँ लाएँ। तो एक आज का मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप इस होमवर्क को ज़रूर पूरा करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी को देखते तो मुस्कुराते थे, कभी अल्लाह के रसूल के चेहरे पर गुस्सा नहीं होता था।
अल्लाह के रसूल ने फरमाया ना, मुस्कुराना क्या है, सदका है। अल्लाह के रसूल अगर किसी से हंसी मजाक भी करते हैं तो इस तरह हंसी मजाक नहीं करते थे कि उसमें क्या होता, झूठ होता। एक मरतबा एक औरत, बूढ़ी औरत अल्लाह के रसूल के पास आई और उसने कहा, क्या मैं जन्नत में जाऊँगी? तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, बूढ़ी औरत जन्नत में नहीं जाएगी। देखिए आप सबका मजाक क्या था, इसमें झूठ नहीं था, बूढ़ा कोई जन्नत में नहीं जाएगा। ये सुनकर वो औरत रोने लगी, बूढ़ी औरत रोने लगी। तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, मैंने कहा बूढ़ी औरत जन्नत में नहीं जाएगी, तुम जन्नत में जाओगी लेकिन कैसे जाओगी, जवान होकर। तो प्यारे बच्चों, हमें हमेशा मुस्कुराना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, और जब हम किसी से हंसी मजाक करें तो हमारे हंसी मजाक में झूठ शामिल नहीं होना चाहिए। अल्लाह से हम दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमें वैसा बनाए जैसे कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। चलिए आखिर में हम दरूद भेजते हैं अपने नबी पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुल मजीद। कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।